फैशन के नए रंगों से सजा ये दिलफरेब काफिला ब्राजील फैशन वीक का पहला शो है। सबवे की एलिवेटर से धीरे धीरे हसीनाओं का खूबसूरत सफर शुरू होता है। स्टेशन पर जादू चलाता फैशन का ये अंदाज ट्रेन में सवार हो जाता है। मुसाफिर अपने दरमियान गजब फैशन का अजब मंजर देखकर हैरान रह जाते हैं। हर सबवे फैशन के नित नए स्टाइल से भरा है। एलिवेटर्स हर जगह रैंप का काम दे रही हैं। साओ paulo का हर स्टेशन फैशन ज़दा दिखाई दे रहा है। कोई मुसाफिर फैशन के नए रंगों से बचकर नहीं निकल सकता।